السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم غرس غرسا فأكل منه إنسان أو دابة إلا كان له به صدقة أو كما قال عليه الصلاة والسلام دروشي پلی جی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي معزز سامعین اکرام، آپ حضرات کو بخوبی علم ہے کہ یہ مہینہ محرم الحرام کا مہینہ ہے اور اسلامی 1443 سال جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور دوسری طرف جو مہینہ ہے وہ اگست کا مہینہ ہے۔ اگست کا مہینہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے اور محرم کا مہینہ تو ہے ہی، احرام اور محترم مہینہ، تو ان دونوں پر آپ حضرات کے سامنے مختصر وقت میں انشاءاللہ العزیز گفتگو کی جائے گی دونوں کے حوالے سے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے ہاں کل مہینے 12 ہیں، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرن، اللہ کے ہاں کل مہینے کتنے ہیں بھائی؟ 12۔ جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا، سورہ توبہ 10 سپارہ آپ سب پڑھ سکتے ہیں کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا، اللہ کے ہاں کتنے مہینے بھائی؟ 12۔ فرمایا منہا، ان 12 مہینوں میں سے اربعۃ حرم، 4 مہینے حرمت والے ہیں، 4 مہینے حرمت والے۔ ہم مسلمان ہیں، ہم کو 12 مہینوں کے نام، اسلامی جو مہینوں کے نام ہیں وہ تو کم از کم یاد ہونے چاہئیں۔ چلو اگر اتنا نہ بھی ہو کسی سے، تو کم از کم وہ جو حرمت والے مہینے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے 12 میں سے نکال کر 4 کو خاص کیا، وہ خاص تو پتہ ہونا چاہیے نا بھائی کہ خاص کون سے ہیں۔ تو خاص کے نام ذرا سنیں، رجب ایک مہینہ ہے ذرا الگ، رجب، پھر ذی قعدہ، ذی الحجہ اور محرم۔ رجب الگ ہے، ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم، یہ تینوں مہینے ساتھ ساتھ ہیں۔ اب جو مہینہ چل رہا ہے محرم کا مہینہ ہے اور اسی سے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے۔ ان مہینوں کو محرم، احترام والا، حرمت والا مہینہ کہا جاتا ہے۔ ان مہینوں کے اندر لڑائی جھگڑا اور ہر وہ جنگ، وہ لڑائی جو جائز ہوتی، اپنے حق کے لیے بھی اگر کسی نے لڑنا ہوتا تو وہ بھی ان مہینوں کی حرمت کا خیال کرتے ہوئے نہ لڑتا اور لڑائی سے باز رہتا۔
اور ان مہینوں کے تقدس کا خیال مشرکین مکہ اور دوسرے عرب کے جو جاہل لوگ تھے، جو لٹیرے چور ڈاکو تھے، وہ بھی ان مہینوں کے تقدس کا خیال کرتے تھے اور ان مہینوں میں چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے۔ سمجھ رہے ہیں بے بات؟ اور یہ بات کب سے ہے بھائی؟ اسلام کے آنے سے پہلے سے ان مہینوں کے اندر حرمت والے مہینے رکھا گیا ان کو۔ اسلام آیا، اسلام نے بھی ان مہینوں کی حرمت کو باقی رکھا۔ محرم الحرام ان مہینوں میں فضیلت والا مہینہ ہے، اسی طرح ذوالحجہ جو ہے وہ بھی حرمت والا مہینہ ہے اور وہ بھی بہت فضیلت والا مہینہ ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رمضان کے بعد سب سے افضل ایام، اللہ تعالیٰ کو جو پسندیدہ دن ہیں، وہ ذوالحجہ کے دن ہیں، اب وہ بھی حرمت والا مہینہ۔ اسی طرح محرم کا مہینہ جو ہے یہ بھی حرمت والا مہینہ ہے ان باقی تینوں مہینوں کی طرح۔ سمجھ رہے ہیں بھائی بات؟ اس مہینے کے اندر روزے رکھنا اور باقی عبادات کرنا قابل ثواب ہے، اور ان کا ثواب بڑھ چڑھ کر اللہ تعالیٰ بڑھا چڑھا کر دیتے ہیں۔ دسویں روزے کے بارے میں، جس کو مشہور یوم عاشورہ ہے، اس کے بارے میں روزے کی فضیلت نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ سے، اللہ کی رحمت سے یہ امید ہے کہ جس شخص نے یوم عاشورہ یعنی دسویں محرم کا روزہ رکھا، اللہ تعالیٰ اس کے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ کر دیں گے۔ یاد رکھیں، یہ جتنی فضیلتیں آتی ہیں جن میں گناہوں کے معافی کی بات ہو رہی ہوتی ہے، ان میں وہ گناہ ہوتے ہیں جو صغیرہ گناہ ہیں۔ کبیرہ گناہوں کے لیے توبہ ضروری ہے، کبیرہ گناہوں کے لیے توبہ ضروری ہے۔ پھر ایک وہ گناہ ہوتے ہیں جو حقوق العباد ہوتے ہیں، جو بندے کے حقوق ہوتے ہیں، بندوں کے حقوق ہوتے ہیں۔ کسی بندے کو تکلیف دی، ہاں بھائی، کسی کو مارا پیٹا، کسی کا مال غصب کر لیا، کسی کا مال کھا لیا، صحیح ہے، خیانت کر دی، اور بندہ کہے جی ٹھیک ہے، یہ عاشورہ کا روزہ آ رہا ہے، میں روزہ رکھوں گا، میرے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ہاں بھائی، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ اس بھول میں نہ رہیں کہ ہم ادھر اپنی چھریاں تیز کرتے رہیں اور ادھر کوئی ایسا عمل کریں کہ بھائی اللہ ہمیں معاف کر دیں گے۔ اللہ معاف کرنے والے ہیں، لیکن اللہ کا قانون بھی ہے، اللہ کی سنت بھی ہے، اور وہ بندے کا حق ہے۔ اللہ تعالیٰ اس شخص کو معاف نہیں کریں گے جب تک وہ بندہ معاف نہ کر دے، یا اگر اس نے کسی کا حق کھایا ہوا ہے تو وہ حق ادا نہ کر دے۔ لہٰذا یہ بات ذہنوں میں واضح ہونے چاہیے کہ اب بات یہ ہے کہ دیکھیں، ہمارے پاس صغیرہ گناہ بھی ہم سے بہت ہوتے ہیں، لہٰذا ہمارے لیے اس طرح کے جو دن ہیں، اس طرح کے جو اعمال ہیں، وہ بہت سمجھ لیں گولڈن چانس ہوتے ہیں، ان کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس مہینے میں ہمیں کیا رکھنا چاہیے بھائی؟ روزہ رکھنے چاہیے، دس محرم، پہلے محرم سے روزے رکھیں، کم از کم اگر نہ ہو تو دسویں محرم کو تو روزہ ہر بندہ رکھے۔ اس کے ساتھ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ معلوم ہوا کہ یہودی بھی دس محرم کا روزہ رکھتے ہیں، اور اس لیے رکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو فرعون نے، حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے فرعون سے نجات جو دلائی، وہ دس محرم الحرام کے دن دلائی۔ تو یہ دن پہلے سے کیا آ رہا ہے بھائی؟ فضیلت والا چلتا آ رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہم اس دن کے ساتھ ایک اور روزہ بھی رکھیں گے، تاکہ یہودیوں کی کیا ہو جائے بھائی؟ مشابہت نہ ہو، مخالفت ہو جائے کہ بھائی یہ تو دسویں محرم کا روزہ تو کیا رکھتے تھے؟ یہودی رکھتے تھے، دیکھو مسلمانوں نے بھی ہمارے دیکھے دیکھ روزہ رکھنا شروع کر دیا۔ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے زندہ رکھا تو میں اگلے سال ایک اور روزہ رکھوں گا۔ اللہ کی طرف سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام دنیا سے چلے گئے، لیکن نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خواہش کیا تھی؟ کہ ایک اور روزہ رکھوں گا۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ دس محرم کے ساتھ نواں محرم یا گیارہویں محرم کا روزہ رکھا جائے، یہ بہتر ہے۔ لیکن اگر کوئی بندہ روزہ نہیں رکھ پایا نویں یا گیارہویں کا دسویں کو ملا کر، تو وہ کوئی قابل ملامت نہیں ہے، اس کو جھنجھوڑنا نہیں ہے، بھائی تو نے روزہ نہیں رکھا، کوئی گناہ کا کام نہیں ہو گیا۔ اگر خالی دس محرم کا بھی روزہ رکھیں گے تو کیا ہے بھائی؟ فضیلت حاصل ہوگی۔ اب ذرا سمجھیں، اسلام کی روح کیا کہہ رہی ہے، اسلام کیا چاہ رہے ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کیا چاہ رہے ہیں کہ ہم اس دن روزہ رکھیں۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ سنت سے دوری ہے، جب جب سنت سے دوری ہوتی ہے تو رسومات آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اب اسلام یہ چاہتا ہے کہ اب مسلمان کیا رکھیں بھائی؟ نو محرم، دس محرم، گیارہ محرم کا روزہ رکھیں۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ نو محرم اور دس محرم کو لوگ کھانے کثیر تعداد میں تقسیم کرتے ہیں، سبیلیں لگاتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی، سبیلیں لگاتے ہیں۔
तो इस्लाम का मंशा यह है कि हम रोज़ा रखें, लिहाजा रोज़े की तरफ आएं कि लोग रोज़ा रखें। हाँ, अब चाचा रमज़ान साहब हैं, ये माशाल्लाह से क्या करते हैं, 9 या 10 मुहर्रम को सबील लगाते हैं और खाना तकसीम करते हैं। तो भाई हल उसका यह है कि आप ठीक है खाना तकसीम करें, अल्लाह ताला आपको सवाब देंगे, लेकिन रोज़े के साथ उसको डिस्टर्ब ना होने दें। अफ्तारी का बंदोबस्त करें, ज़बरदस्त किस्म की अफ्तारी, उसका नाम भी रखें कि अफ्तार करवा रहे हैं हम, ताकि जो रोज़ा रखें वो भी अफ्तारी आके करें, और जिन्होंने नहीं रखा वो भी इस बहाने से रोज़ा रखें, चलो जी अफ्तारी करेंगे, सवाब भी मिलेगा। समझ रहे भाई? चाचा रमज़ान साहब बात समझ आ गई ना? हाँ जी। तो इंशाल्लाह अज़ीज़ अफ्तारी का बंदोबस्त इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो चाचा रमज़ान साहब करेंगे, अल्लाह ने चाहा तो, कोई ज़रूरी नहीं है। इसके साथ मुहर्रमुल हराम के अंदर कुछ रसूमात और बहुत सी हमने शामिल कर दी हैं, जिनके अंदर आपने ये सुना होगा कि मुहर्रम के अंदर निकाह करना दुरुस्त नहीं है। लोग ये समझते हैं कि मुहर्रम का महीना नहुसत वाला महीना है, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। और वो क्या कहते हैं, वो ये बात कहते हैं कि चूंकि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन इस महीने में शहीद हुए, इसलिए क्या महीना भाई, नहुसत वाला। अगर शहादत से नहुसत वाला महीना होता तो फिर तो सारे महीने चले गए, ठीक है भाई। जंगे बदर हुई रमज़ान में, रमज़ान में सहाबा इकराम शहीद हुए, उसके बाद अभी ज़िलहज्जा, पिछले ज़िलहज्जा के 18 ज़िलहज्जा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए। अगर शहादतें देखेंगे तो कोई भी महीना ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें सहाबा इकराम, ताबईन और अम्बिया शहीद ना हुए हों, फिर तो हम सारे महीनों में बेनिकाह रह जाएंगे। समझ रहे हैं बात? लिहाजा निकाह करें मुहर्रमुल हराम में, ये कोई इस पर पाबंदी नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है, बल्कि काबिले सवाब है। और एक और बात समाज फरमाएं, नबी अलैहिस्सलाम ने ख़ुद एक निकाह नबी अलैहिस्सलाम का मुहर्रम के महीने में हुआ, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला का एक निकाह भी मुहर्रम के महीने में हुआ, लिहाजा इस रस्म को तोड़ें। आपने देखा होगा, देखें आजकल निकाह की वो तकरीबात नहीं हो रही हैं, लोग निकाह नहीं कर रहे, क्या वजह है भाई? ये मुआशरे के अंदर बात फैलती चली जा रही है कि भाई मुहर्रम में निकाह नहीं करेंगे, पता नहीं क्या होगा, निकाह टूट जाएगा, खुशियाँ नहीं आएंगी, ये होगा वो होगा, बड़े बहुत से लोगों ने प्रोपेगेंडा फैला रखे हैं। इसी तरह लोगों के जहनों में ये बात भी है कि जो जिनके निकाह हुए हैं उन्होंने बेगम साहिबा के साथ मुलाकात नहीं करनी, ये भी इसकी भी कोई सबूत नहीं है। और ना ही अगर, हाँ अगर एक बंदा यूं समझ के रुकता है कि भाई मुहर्रम में मैं अपनी बेगम से रुकूंगा और सवाब मिलेगा, उसको उल्टा गुनाह मिलेगा, उसको उल्टा क्या मिलेगा, गुनाह, क्योंकि ये दीन का हिस्सा नहीं है, लेकिन हम इसको दीन में ज़बरदस्ती क्या कर रहे हैं भाई, शामिल कर रहे हैं। लिहाजा इन बातों का दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरह आप देखेंगे कि 9-10 मुहर्रम के अंदर जो है लोग अक्सर तकसीम करते हैं खाना, तो कुछ लोगों का नज़रिया, कुछ लोगों का अकीदा ये है कि वो नज़र व न्याज का लफ्ज़ सुना होगा, नज़र हुसैन, न्याज हुसैन कहते हैं। याद रखें, नज़र और न्याज ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है, नज़र और न्याज सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है, अल्लाह के लिए तकसीम करना है, सवाब किसी को भी पहुँचा सकते हैं। दोबारा बात सुन लें, पिछली मरतबा भी बात की थी तो लोगों के जहनों में कुछ खदशात बाकी रह गए थे कि खाना तकसीम करना है सिर्फ़ अल्लाह के लिए, जानवर ज़िबा होगा सिर्फ़ अल्लाह के लिए, सवाब चाहे तो हम अपने वालदेन को दे सकते हैं, नबी अलैहिस्सलाम को दे सकते हैं, सहाबा इकराम को दे सकते हैं, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला को दे सकते हैं, या जिसको हम चाहें सवाब की नियत कर सकते हैं। ये बात समझ आ गई? अब इसी तरह याद रखें कि जो रोड्स पर खाना तकसीम हो रहा होता है, हमें नहीं पता कि वो नज़र अल्लाह के लिए है या नज़र हुसैन है, लिहाजा उसमें एहतियात रखें, उसमें एहतियात करें। लेकिन जब हमें पता है चाचा रमज़ान साहब खाना तकसीम कर रहे हैं, तो हमें पता है भाई अल्लाह के लिए तकसीम कर रहे हैं, हमें इनके अकीदे का भी पता है, तो फिर इस तरह का खाना खाना क्या है, जायज़ है, फिर उसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन एक खाना जो मशकूक है, उसको खाने से बचना हमारे ऊपर क्या है भाई, ज़रूरी है, पहले बता रहा हूँ, क्योंकि हमें नहीं पता जो बंदा खाना तकसीम कर रहा है उसका पीछे अकीदा क्या है, क्योंकि इन दिनों के अंदर असल में इस अकीदे के लोग ज़्यादा आगे आ रहे होते हैं। आम दिनों में अगर कोई खाना तकसीम कर रहा हो उसके बारे में यही गुमान होगा कि ठीक है यार अल्लाह के लिए तकसीम कर रहा है। समझ रहे हैं बात? ठीक है जी, ये तो हो गई मुहर्रम के वाले से बात। अब करते हैं, चूंकि ये महीना है अगस्त का, तो हमारे लिए अल्हम्दुलिल्लाह मुहर्रम का महीना भी फजीलत वाला, और अगस्त के महीने में भी अल्लाह ताला ने हमें बहुत बड़ी नेमत दी, और वो नेमत थी आज़ादी की नेमत। 14 अगस्त को पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया, और ये बहुत मेहनतों के बाद वजूद में आया, इसके पीछे कई सालों की मेहनत थी कि उसके बाद ये आज़ादी मिली। लेकिन याद रखें, इसका एक मकसद था,
इसका कतन ये मकसद नहीं था कि हमें वहाँ पर कोई रोटी नहीं मिल रही थी, भूख से मर रहे थे, तो हमने कहा चलो यार इस तरफ चलते हैं, ये पहाड़ी इलाके इधर बहुत सब्ज़ा है, हाँ भाई, और पंजाब में बहुत गल्ला उगता है, ऐसा इसका मकसद नहीं था। बल्कि इसका मकसद ये था कि हम आज़ादी से अल्लाह की इबादत कर सकें और इस ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम नाफिज कर सकें, अल्लाह का दीन नाफिज कर सकें। याद रखें, इंसान की पैदाइश का मकसद ही अल्लाह ताला ने अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम नाफिज करना करार दिया है कि इंसान मेरा क्या होगा, खलीफा। खलीफा क्या काम करता है, जो कवानीन होते हैं उनको नाफिज करता है। लेकिन हम देख सकते हैं कि हमने मुल्क हासिल किया, इतनी कुर्बानियों के बाद हासिल किया, लाखों लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की और कई हज़ारों बेटियों की इज्जतें पामाल हुईं, लोग अपने घर बार छोड़कर सब कुछ छोड़ छाड़ कर मुल्क पाकिस्तान आए, उन्होंने कुर्बानियाँ दी। किस लिए दी थी, ताकि यहाँ पर क्या भाई कायम हो, बोले ना ज़रा, अल्लाह का दीन कायम हो। लेकिन अब हम ज़रा देखें कि क्या मुल्क पाकिस्तान में दीनी निज़ाम है, क्या इस्लाम नाफिज हो गया, नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है कि हमने जो मकसद था मकसद हासिल नहीं किया। और अब मकसद हासिल करने का तरीका क्या है, भाई मकसद हासिल करने का तरीका है कि हुकूमत इस्लामी हो। अब जब हुकूमत की बात करते हैं कि इस्लामी हुकूमत होनी चाहिए, तो फिर हमारे लोग कहते हैं जी भाई शरीफ लोगों का क्यों, रमज़ान साहब ऐसा ही है ना, शरीफ लोगों का काम नहीं है हुकूमत में आना, यही कह रहा था ना आप साहिब आपको। हाँ, फिर लोग ऐसे कहते हैं कि भाई शरीफ लोगों का काम नहीं है हुकूमत में आना, यहाँ तो काम है चोर लुटेरे डाकुओं का, वो चला सकते हैं। देखें, जब एक मेंटेलिटी ये होगी कि हमारा कौन लीडर कौन बनेंगे, चोर डाकू लुटेरे, शरीफ बंदा हमारा लीडर नहीं बन सकता, शरीफ बंदे को हम हुकूमत में नहीं ला सकते, तो फिर ये तो हमारी अखलाकी पस्ती है, ये तो हमारी सोच का जनाजा है कि इतनी कमज़र्फ़ी, इतनी छोटी सोच यार, कि हम ये बात करें कि शरीफ लोगों का काम नहीं हुकूमत में। भाई नबी अलैहिस्सलाम रियासत के क्या हैं, लीडर हैं, सही है ना। तो आप अलैहिस्सलाम ने रियासत कायम की, दीन को नाफिज किया। अब दीन को नाफिज कौन करेंगे, जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की सीरत को पढ़ा हो, जिन्होंने कुरान को समझा हो, वही तो दीन को नाफिज करेंगे, क्योंकि उनको दीन का पता है। एक बंदे को पता ही नहीं है दीन क्या है, तो वो दीन को नाफिज कैसे करेगा, अगर वो नाफिज करना भी चाहे उसको पता ही नहीं क्या नाफिज करूँ। लिहाजा याद रखें कि जब कभी मौका है, यह 14 अगस्त का पैगाम दे रहा हूँ, ये इस आज़ादी का पैगाम दे रहा हूँ कि आज़ादी का मकसद क्या था, दीन का निफाज, ठीक है भाई। तो जब कभी हमें मौका मिले तो हमने कोशिश करनी है दीन के निफाज के लिए, कि हुकूमत अगर कायम हो और उसमें अगर हमारा हिस्सा डले, तो हम ऐसे लोगों को लेकर आएँ जिनकी जद्दोजहद दीन का निफाज हो। जी हाँ, रिजक तो अल्लाह ताला ने काफ़रों को बहुत दिया हुआ है, रिजक की बात नहीं है, वो आज हमसे बहुत आगे हैं, तरक्याती कामों में भी आगे हैं, लेकिन हमने ये मुल्क किस लिए हासिल किया भाई, दीन को नाफिज करने के लिए। लिहाजा जब कभी मौका मिले तो अपना वोट, जो एक गवाही है, इस पर इंशाअल्लाह अज़ीज़ तफसीली बात होगी कभी आपसे कि वोट की शरी हैसियत क्या है, वोट किसे कहते हैं। हम तो ऐसे ही जाकर वोट डाल देते हैं, खेल तमाशा समझ रहे होते हैं ना, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात कतन नहीं है, बारकैफ अभी उसका मौजू नहीं है और वक्त भी नहीं है उस पर बात करने का। मुख्तसर ये कि जब कभी मौका मिले तो किन लोगों को भाई आगे लेकर आएँ। हमारा काम क्या है कि हम दीनी बंदे को सपोर्ट कर रहे हों दीन के लिए, अल्लाह के लिए। कल क़यामत के दिन अगर हमें जवाब देना पड़े तो हम कहेंगे अल्लाह जी हमने तो आपके लिए किया था। वो बंदा कामयाब हो ना हो ये हमारा काम नहीं है, अल्लाह का काम है। अल्लाह ताला जिसको चाहे कामयाबियाँ दें, जिसको चाहे अल्लाह ताला कामयाबियाँ ना दें, समझ रहे भाई। इसके साथ याद रखें, इस मुल्क को जब हासिल कर लिया तो अब इस मुल्क की हिफाजत भी हमारी ज़िम्मेदारी है, इस मुल्क की हिफाजत भी हमारी ज़िम्मेदारी है। सरहदी हिफाजतें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फ़ौज कर रही है, नज़रियती हिफाजत ये है कि हम इस्लाम को रखें। और उसके साथ इस मुल्क की हिफाजत में ये बात शामिल है कि इस मुल्क को साफ़ सुथरा रखें। जी हाँ, हम साफ़ सुथरा नहीं रखते, हम और गंद डालते हैं, ख़ुद भी डालते हैं, अपने बच्चों से भी डलवाते हैं, समझ रहे हैं बात, और आज़ादी के नाम पर डलवाते हैं। आप देखेंगे कि ये बाजे वाजे, हाँ भाई सही, अब बाजे का, अब वैसे अगर कोई बात करे ना भाई बाजा बजाना कौन सा कोई गुनाह का काम है, ठीक है भाई बाजा बजाना गुनाह का काम नहीं है, लेकिन याद रखें किसी दूसरे को तकलीफ़ देना गुनाह का काम है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमूना मिल लिसानी ही वायदी, मुसलमान कामिल मुसलमान वो है कि जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान क्या रहें भाई, महफूज रहें। अब हमने अपने बच्चे को क्या दिलवा दिया, बाजा, अब वो आया दूसरे के कान में कर रहा है पूँ, तकलीफ़ नहीं होगी भाई,
दूसरे के घर के पास जाकर कर रहा है, बूं बूं कर रहा है, नींद खराब कर दी उसने, ये क्या हो रहा है? ये हम क्या कर रहे हैं? देखें आलूदगी की अकसाम पड़ी होंगी क्लासों में, आलूदगी की एक किस्म ये शोर की आलूदगी है। हमने अपने मुल्क को, अपने घर को हर किस्म की आलूदगी से पाक रखना है, शोर की आलूदगी से भी पाक रखना है। अल्हम्दुलिल्लाह पहले ये होता था कि मोटरसाइकिलों के पीछे वो सलेंसर खोल लिए जाते थे और बड़ा वो लोग शोर करते थे, अब हुकूमत ने उस पर पाबंदी लगा दी। तो इसी तरह ये बाजे हैं, देखें आप सब माशाल्लाह यहाँ पर बाशऊर लोग हैं यार, हमें नहीं बात क्यों नहीं समझ आती कि ये हमारे बच्चों को जब हम बाजे देंगे तो अपना, अच्छा वो अपना भी नुकसान कर रहे होते हैं। अगर मैं अपने बेटे को बाजा लेके दूंगा, जाहिर है मैं सो रहा हूँ, वो कान में बजाएगा, मेरी नींद ख़राब होगी, इसी तरह दूसरों की भी नींद ख़राब होगी। लिहाजा इस बात को समझें, आज़ादी का हरगिज़ ये मकसद नहीं है कि हम आज आज़ाद हो गए तो हम दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाना शुरू कर दें, नहीं ऐसा ना करें। इसी तरह याद रखें कि एक ये आलूदगी शोर की, एक आलूदगी है गंदगी जो हम रस्तों में गंद डाल रहे होते हैं। इस बात की तरबियत हमें अपनी भी हासिल करनी है और अपने बच्चों को भी सिखाना है, कम अज़ कम, और नहीं ना, और नहीं। अब ये अखलाक एक जनाजा है कि हमारे यहाँ देखें 14 अगस्त को बहुत से प्रोग्राम होंगे जिसमें कोई नाच रहा होगा, कोई गा रहा होगा, कोई कुछ कर रहा होगा, लेकिन जो मकसद है उसकी तरफ कोई नहीं आ रहा होगा। कोई इस बात पर प्रोग्राम नहीं करेगा कि मैं ये प्रोग्राम करूँ कि मैंने ये बात सिखानी है कि हमने मुल्क को साफ करना है, और ना ही कोई अपने बच्चों को बात बता रहा होगा कि बेटा 14 अगस्त है, हमने कम अज़ कम आज के दिन ये तहैया करना है कि अपने मुल्क को साफ रखेंगे। हमारे यहाँ तो बच्चे क्या, बड़ों की भी तरबियत ये है कि जहाँ जो चीज़ पी उसका रैपर वहीं, पी या खाई उसका रैपर क्या करते हैं भाई, वहीं फेंक देते हैं। इतनी जहमत नहीं करते कि डस्टबिन ढूंढ लें, वहाँ पे जाके फेंकें। और यही लोग जब बाहर जाते हैं फिर बाहर जाने के बाद कहते हैं देखो यार अंग्रेज़ों की ये कितने साफ सुथरे रहने वाले हैं, और पाकिस्तान को फिर जाकर बुरा भला कह रहे होते हैं। ये तो हमारी अपनी जिम्मेदारी है जी, गवर्नमेंट की एक अलग जिम्मेदारी है कि ये जब ये जो कूड़े का ढेर यहाँ पर पड़ा हुआ है, यहाँ से गुजरते इतनी गंदी स्मेल आती है, बंदा तंग हो जाता है, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। उसके साथ साथ हमारी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। हम सफ देखें, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अत्तुहूरु शत्रुल ईमान, सफाई क्या है भाई, निस ईमान है। अब ये बच्चों को स्कूल में सिखाया जाता है लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है। अब प्रैक्टिकल कब होगा? प्रैक्टिकल माँ बाप सिखाएंगे उसको कि बेटा ये सीखा है, अच्छा बताओ कहाँ सफाई की, कहीं गंद तो नहीं डाल कर आया रास्ते में। लेकिन हम तो ये देखते हैं कि भाई अगर किसी को जोश आया, उसने अपने घर की सफाई की, घर की सफाई करने के बाद रास्ते में कूड़ा फेंक दिया, समझ रहे हैं भाई, आज घर को धोया, अच्छी तरह धोने के बाद पानी खूब बहाया, सारे रास्ते के अंदर कीचड़ कर दी, ये मुसलमानियत नहीं है। याद रखें यह हमें इस्लाम नहीं सिखाता। इस्लाम ने रास्ते के भी हुकूक दिए हैं कि रास्ते के हुकूक हैं, इस्लाम ने तो रास्ते के हुकूक दिए हैं। इस्लाम तो ये कहता है कि रास्ते से अगर तकलीफ दे चीज़ हटा दोगे तो सदका है, नेकी है, सवाब है। तो इस्लाम कैसे इसको बर्दाश्त करेगा कि मुसलमान रास्ते को ख़राब कर दे, समझ रहे हैं मेरी बात। लिहाजा 14 अगस्त का पैगाम जहनों में रखें कि हम सफाई पसंद लोग बनेंगे, अपने बच्चों की तरबियत यूँ करेंगे कि बेटा कभी भी मुल्क में गंद नहीं डालना, ये हमारा घर है, पूरा मुल्क मेरा घर है। जी हाँ, ये जो 10 मरले का घर है, सिर्फ ये नहीं बल्कि पूरा वतन क्या है भाई, हमारा घर, इसको साफ रखना हमारी जिम्मेदारी है, और यही एक अच्छा शहरी होने का फरीज़ा है। इसके साथ याद रखें, आपसे मुल्क के हुकूमतें भी ये गुजारिश कर रही है, और वो कहते हैं, लिखा हुआ है बोर्ड्स पर, लिखते हैं वी आर इन वॉर, कि हम जंग में हैं। अब ये जंग क्या है भाई? जंग है इंसानी ज़िंदगी की जंग, कि उसको बचाओ, सेव लाइव्स विद ट्री, के दरख्त लगाओ और ज़िंदगी बचाओ। ये बात आपने सुनी होगी ना आजकल, अब तो ये जो सारा आ रहा है प्लांट फॉर पाकिस्तान, प्लांट फॉर पाकिस्तान, तो ये एक अहम पैगाम है। और ये याद रखें, ये कोई हुकूमत का पैगाम नहीं है, हुकूमत का खाली पैगाम नहीं है। दरख्त लगाना इबादत है, दरख्त लगाना इबादत है। शुरू में, बिल्कुल इब्तदा में आप हज़रात के सामने जो हदीस मुबारक पढ़ी, बुखारी शरीफ की हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मा मिन मुस्लिमिन गारसा गरसन, कि कोई मुसलमान ऐसा नहीं, गारा सा गरसन, जिसने कोई पौधा लगाया, फ़अकला मिन्हु इंसानुन, फिर उस पौधे से किसी इंसान ने खाया, औ दाबतुन, या किसी जानवर ने खाया, औ दाबतुन, या किसी जानवर ने खाया, इल्ला काना लहू बिही सदक़तुन, मगर ये कि वो इसके लिए सदका होगा। अब बताएं, पौधा लगाना इबादत हुआ कि नहीं हुआ? तो दरख्त लगाना तो ऐन इबादत है। फिर एक रिवायत में यहाँ तक आता है कि अगर क़यामत कायम हो जाए और एक शख्स के हाथ में खजूर का दरख्त हो, खजूर का दरख्त, और उसको इतनी मोहलत मिल जाए कि मैं पौधा गाड़ दूंगा, तो उसको चाहिए कि पौधा गाड़ दे, क़यामत आती है तो आ जाए, समझ रहे हैं मेरी बात।
अब हालांकि बंदा सोचेगा यार क्यामत आ गई, अब इस पौधे ने क्या करना है क्या नहीं, लेकिन फिर भी क्या है भाई तू अपना काम कर। तो हमारा काम क्या है, पौधा लगाना। अब कम से कम यहाँ पर जितने अफराद हैं ये बात का तहैया करें कि यार एक पौधा तो हम लगाएंगे, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अच्छा पौधे सस्ते भी हैं, 50 वाला पौधा भी मिलता है, 100 वाला मिलता है, ज़्यादा बड़ा लगाएंगे 300-400 वाला, ये होगा कि उसकी हिफाजत क्या हो जाती है, आसानी हो जाती है। और फिर इसके साथ ये बात याद रखें, देखें इस हदीस मुबारक को ज़रा सुने, क्या आया, फ़अकल मिन्हु इंसानुन, इंसान पत्ते खाता है भाई, इंसान पत्ते खाता है नहीं खाता ना, लिहाजा हदीस ये कहना चाह रही है कि पौधे लगाओ फलदार। जी हाँ, हमारे हुकूमत ये तो कह रही है पौधे लगाओ, ये नहीं बता रही कि फलदार पौधे लगाओ, और इन्होंने पिछले दिनों करोड़ों पौधे लगाए हैं लेकिन उसमें से फलदार पौधे नहीं है। ये कनाल रोड है, कनाल रोड इस पर चले जाएं कोई करोड़ से ज़्यादा पौधे होंगे लेकिन देखें बीच में कोई फलदार पौधा नहीं होगा। हालांकि फलदार पौधे लगाए जा सकते हैं जिससे ना रोड को नुकसान हो ना आने जाने वाली ट्रैफिक को नुकसान हो। उसमें क्या है, दरमियान में नारियल के पौधे लगा दें, ज़बरदस्त पौधा है और ज़बरदस्त आमदनी है उसकी। लिहाजा कोशिश ये करें कि पौधे लगाएं फलदार, अमरूद का पौधा लगाएं, सेब का पौधा लगाएं, कितने फल हैं यार, हम उनके पौधे क्यों नहीं लगाते, बजाय इसके कि दूसरा तीसरा पौधा लगाएं। और ये भी बात याद रखें, नर्सरी वालों से पूछ लिया करें कि कौन से पौधे यहाँ हो सकते हैं कौन से नहीं हो सकते। लाहौर की जो आबो हवा है, यहाँ की जो ज़मीन है, नर्सरी वालों की या डॉक्टर्स की तहकीक ये है कि जैतून का पौधा जो है वो यहाँ पर फल कम देगा, जैतून का पौधा, वरना जैतून का पौधा बहुत ज़बरदस्त है, जैतून के पत्ते, जैतून की लकड़ी, जैतून की जड़ें, वो सारी की सारी क्या हैं, कारामद हैं और बहुत ही क्या हैं, मुफीद हैं। उससे क्या होता है भाई, बहुत से उसके इस्तेमाल हैं। लिहाजा जैतून का पौधा अगर जो दूसरे इलाके हैं वहाँ पर जैतून का पौधा लगवाया जाए, और हम जितने पौधे फलदार लगा सकते हैं लगाएं। एक बात याद रखें कि लोग, आपने देखा होगा ये जब बेदियाँ रोड की तरफ जाते हैं, बेदियाँ की तरफ, तो जामन से जैसे ही क्रॉस करते हैं तो वहाँ सफ़ेदे के दरख्त हैं। अब सफ़ेदे का दरख्त जो है ये फ़ायदा मंद दरख्त नहीं है, एक तो ये लंबा होता है, इसका साया इतना नहीं होता, लंबा होने की वजह से जाहिर है इसकी छतरी नहीं होती तो साया इतना नहीं होगा। दूसरा ये कि पानी बहुत ज़्यादा पीता है और पाकिस्तान में पानी की ज़रूरत है, लिहाजा ऐसा पौधा ना लगाएं जो नुकसान दे। नीम का दरख्त है, नीम, इसकी छांव भी अच्छी होती है और ये आप ये फिज़ा को बहुत साफ़ करता है, हवा को साफ़ करता है, सांस के मरीज़ों के लिए अनमोल अल्लाह का तोहफ़ा है। लिहाजा जिसको सांस की बीमारी हो अपने घर में नीम का पौधा लगाए। यहाँ तक कहते हैं, मुझे नहीं पता, बहरहाल ये डॉक्टरों को पता होगा, लेकिन वैसे सुनी सुनाई बात कर रहा हूँ इसीलिए आपको बता भी रहा हूँ कि सुनी सुनाई बात है, कि नीम के पौधे के बारे में कहते हैं कि रात के वक्त भी ऑक्सीजन छोड़ता है, बाकी पौधे तो दिन में ऑक्सीजन देते हैं ना, ये नीम का पौधा रात को भी क्या देता है भाई, ऑक्सीजन देता है। लिहाजा पौधों की तहकीक करके पौधे लगाएं। इसके साथ याद रखें, पौधे लगाने के बाद उनकी हिफाजत भी करनी है। जी हाँ, उनको पानी देना, उनको देखना, बच्चों से बचाना, कुछ अर्सा होता है बाद में अल्हम्दुलिल्लाह वो अपनी हिफाजत फिर खुद कर रहे होते हैं। तो सब भाई मेरे साथ यहाँ पर भाई ये इकरार कर लें, मैं भी आपके साथ इकरार करता हूँ कि कल इंशाल्लाह अज़ीज़ 14 अगस्त है, मेरी तरफ से आप सबको आज़ादी मुबारक। कल इंशाल्लाह हम सब क्या करेंगे, एक पौधा ज़रूर, भाई बोल लो ना यार, हाँ इंशाल्लाह ताला एक पौधा ज़रूर लगाएंगे, और कोशिश कीजिएगा फलदार लगाएं, जब उसका फल आए तो फल हमें खिलाएं। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।